स्वागत है मेरे ब्लॉग में। और आज हम जा रहे हैं चिड़ियाघर। अभी हम लोग ऑटो में हैं और आप पहाड़ का नज़ारा देख सकते हैं। तो गाइस हम लोग चिड़ियाघर पहुंच चुके हैं और अभी टिकट लेते हैं और अंदर चलते हैं। आपको अंदर का नज़ारा दिखाते हैं। बहुत मस्त अंदर का नज़ारा दिखाते हैं। टिकट लेते हैं, चलते हैं। गाइस चिड़ियाघर एंटर करने के बाद जो है ये फूड कोर्ट है। यहाँ पे आप खाना पीना कुछ भी फास्ट फूड मिल सकता है। यहाँ अगर आप चिड़ियाघर आना चाहते हैं तो यहाँ ऑफलाइन टिकट नहीं है, ऑनलाइन ही टिकट है। यहाँ पे देख सकते हो ये प्रोसेस लिखा हुआ है कैसे क्या करना है। भाई यहाँ पे टिकट ऑनलाइन ही मिलता है, ऑफलाइन टिकट मिलता ही नहीं। तो अगर आना होगा तो आपको ऑनलाइन टिकट ही लेना पड़ेगा। है गाइस, यहाँ आते के साथ पंगा हुआ दलालों से जो कि एक्स्ट्रा रुपए ले रहे थे। ठीक है, तो हमने अपना बिहारी दिमाग लगा के टिकट बुक कर लिया है। देख सकते हो टिकट बुक कर लिया है और अपना जुगाड़ लगाना पड़ता है यार। उसके बाद चलते हैं अंदर, दिखाते हैं चिड़ियाघर का नज़ारा। तो गाइस एक बात ध्यान में रखना, अगर तुम्हारे बैग में चॉकलेट है, कुछ खाने पीने का चीज़ है तो अंदर अलाउ नहीं है। ठीक है, और मेरे बैग में भी चॉकलेट था जो कि सिक्योरिटी गार्ड ने निकाल के रख लिया और वो बाद में खुद खा लेंगे। ठीक है, और हम लोग को अंदर ले जाने नहीं दिया। तो अंदर चॉकलेट और खाने पीने की चीज़ अलाउ बिल्कुल नहीं। एंट्री गेट पे ही यहाँ पे सेल्फी पॉइंट है। के साथ जो हम लोग को दिखा है और बाकी चीज़ ये देखो वहाँ पर बैठा हुआ कैसे अब दिख नहीं रहा। वो सबसे अच्छा मस्त ये देखो यार कैसे बैठा है, इधर देख भी नहीं रहा। अरे देख लो इधर भाई। हाँ ये देखो, देख लिया भाई। एक यहाँ बैठा हुआ है वाह यार, और एक यहाँ बैठा हुआ है। आपको हम जूम करके दिखा रहे हैं। बेचारा आ गया नजदीक में। अब ये अपना हरकतें दिखा रहा है। इधर आ गया भाई। बंदर के साथ में मेरा चकुंदर भी मेरे साथ में। चलो भाई, अरे कितना बनाओगे गाइस। दूसरा जानवर ये है बबून, जिसको कि आप लोग जानते होंगे। तो चलिए दिखाते हैं आप लोग को बबून। ये देखो बबून बाहर आ गया भाई। वो देखो हरकतें कैसे कर रहे हैं। ये देखो उसकी हरकतें कैसी है कि लाल लाल क्या है भाई। और सामने है कि नहीं बबून? ये आते थे भाई, सामने देख सकते हो बबून भाई। ये पिछवाड़ा ही दिखा रहा था। इधर घूम जा भाई। ये पंख फैलाया नहीं है, पूरा सिकुड़ के रखा है। ये रहा मोर, लेकिन ये देखो कितना मस्त देख सकते हो भाई। आगे आने के बाद हम लोग को दिखा है पाड़ा हिरन। ठीक है, पाड़ा हिरन ये देखो इधर पड़ा है भाई। ये पड़ा हुआ है। ये देखो इधर दिखाते हैं आपको करीब से। बहुत सारे हैं, उधर है, इधर है, और एक तो यहीं बैठा पड़ा है। आपको जूम करके दिखा रहे हैं। ये देखिए एक यहीं पड़ा हुआ है, चेक कीजिए भाई। ये हिरन नहीं है भाई, ये दूसरा जानवर है। नीलगाय लग रहा है। ये भाई वो बहुत कमजोर हो चुका है यार। उसको खिलाता पिलाता नहीं है। देख रहे हो कितना ये कमजोर हो देखिए चुका है। दो ही है, ज़्यादा नहीं है। भैया गांव से आए हैं, भैया गांव से आए और सब कुछ देख लिए हैं। क्या भैया आपको यहाँ पे मजा आ रहा है? बेकार भैया बोल रहे बेकार है यार। देख ले रे बुगो। ये गौड़ नाम का जानवर है, उसको बोल रहे हैं भैंस है भैया। ये भैया लोमड़ी, यहाँ पे आपको लोमड़ी देखने को मिलेगा। आपको दिखाते हैं लोमड़ी। बहुत छोटे छोटे हैं, बहुत छोटे छोटे हैं। वो देखो तुम करके दिखाता हूँ। देखो उधर बैठे पड़े हैं, उधर सोए पड़े हैं। आपको दिख रहा है कि नहीं पता नहीं। वो देखो सोए पड़े हैं, किसी को दिखाई नहीं दे रहा था तो हमने दिखा दिया सबको। ये देखो सब उसी को देख रहे। देखो भिड़ंगी हिरन, इसका नाम है भिड़ंगी हिरन। क्या नाम है? भिड़ंगी हिरन। और ये देख सकते हैं भाई भिड़ंगी हिरन को। ये सभी यहाँ मजे ले रहे हैं धूप में। भिड़ंगी हिरन। ये तो भाई क्या सोच रहा है ये किसी को याद कर रहा है भाई। सोच रहा है कुछ, पता नहीं क्या सोच रहा है। ये कौन सा हिरन है पता नहीं यार। गुच्छे में पड़े हैं। या सूरज की रोशनी
ये सब जानवर देख सकते हो यार, एक जगह ये है भारतीय गेंडा। ये इधर है गेंडा भैया, यहाँ पर ना मतलब कि मोर बहुत ज्यादा है। किधर है गेंडा? गेंडा है किधर? इधर है भाई, अपने कांधे पर घूम रही है ये। जानवर देखने आई? ये भालू देखना चाहती है, लेकिन अच्छा, भालू मिल नहीं भालू रहा। देखना चाहती हो? भालू मिल नहीं रहा इसको। अच्छा चलिए भालू देखते हैं हम लोग भी। ये सामने से मोर देखते तो यार, भैया वो रहा है पानी गेंडा। में गेंडा पड़ा हुआ है भाई। भैया देख के गेंडा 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 जल्दी से गेंडा, आगे गेंडा। बढ़ो भाई, नहीं तो शेर गेंडा। चीता बाघ नहीं देख पाओगे भाई। तो ये देख सकते हो गेंडा, ये पोखर में पड़ा हुआ भैया, जिन पर होगा भाई। कितने बंदे हैं भाई? दो ही हैं वो लोग, दोनों कपल है भाई, पानी में मजे ले रहे हैं, देख सकते हो। ये भाई गेंडा दोनों कपल में मजा ले रहा है, देख लो। गाइस यहाँ पे कोई चिल्ला रहा है, देखते हैं कौन सा जानवर है। आ जाओ दिखाते हैं आपको कौन सा जानवर है, बहुत चिल्ला रहा है। ये है नीला पीला मकाओ, ये देखो नीला पीला मकाओ। किधर है भाई? किधर है किधर है किधर है किधर है? वो देखो भाई, इनका अलग ही स्वाद चल रहा है, देख लो कपल, हर जगह कपल। हरा मकाओ किधर है? घोड़ा एक हाथी में। लाल मकाओ, ये देखिए गाइस, यहाँ पे सिर्फ पक्षी वगैरह ही आपको देखने को मिल सकता है, पूरा पक्षी वगैरह ही देखने को मिल सकता है। इसमें क्या है, ये रहा छोटा सा एक, क्या है ये इलिगस मकाओ ये है। और आगे आपको दिखेगा एक्सलेस्ट तोता, ये देखो एक वहाँ पे है और एक इधर पड़ा हुआ है। गाइस ये देखो बेयर आइडिस के कुट, ये देखो। और ये रहा, वो रहा अंदर में, ये देखो ये रहा अंदर में, ये रहा। ये है ये देख सकते हो सामने से। कुछ देख रहे हो? ये देखो इसके पंख कैसे खुले पड़े हैं। अभी मानसून है इसीलिए मोर पंख खोल के रखे पड़े हैं, देख सकते हो। आपको सही से नहीं दिख रहा होगा, ये देखो यार, जाली के अंदर रमाखा लगा है। वाइट मोर है। और एक वहाँ पे ये वाइट मोर पंख खोल के रखा। वाइट मोर को दिखाते हैं। ये देखिए बंदर भैया, इंडिया के घूमने जाते थे ये बंदर बंदर भाई को मुर्गी का टंगड़ी दिया खाने के लिए। एक बेचारा उल्लू की तरह उधर देख रहा है, उल्लू को पट्टा लग रहा है। और एक वो ये ऊपर नजदीक है में भाई, ये देख सकते, इसका नाम पढ़ सकते हो श्वेत मृग। मृग मतलब तो ये हिरन होता है ना। श्वेत मृग है ये, वाइट। और क्या कलर है पता नहीं। घोड़ा कितना बोर्ड भी है? लगा हुआ है, दरियाई घोड़ा का बोर्ड। 4। हाँ सर, गांव देहात सुखराई बोलते हैं। ये दरियाई घोड़ा देख सकते हैं। ये बच्चा सब कितना चिल्ली कर रहा है, ये देखो यार इसका आँख। ये दरियाई घोड़ा आप सामने देख सकते हो। इधर कर दिया आपने। चलो दूसरे से बातें कर रहा है। सारे जानवर देख लिए, लेकिन शेर, हाथी, बाघ, चीता कुछ नहीं दिख रहा है यार। कब तक दिखेगा पता नहीं। चलिए देखते हैं। गाइस बहुत देर बाद जो है खोजने के बाद जो है हाथी दिखा है। अभी तो एक ही हाथी दिख रहा है, देखते हैं। ये देखो गाइस, चेक करो भाई, यहाँ से थोड़ा जूम एक ही है यार, जूम करके दिखा रहा हूँ। ये देखो, ये देख सकते हो। वो अभी खाना खा रहा है यार। 2 दांत इसका दिख रहा है भाई। ये लग रहा है थोड़ा, ये मगरमच्छ है गाइस, ये देखो यहाँ पे छोटा सा है, जूम करके दिखा रहा हूँ आपको। ये देखो पानी का, ये देखो मगरमच्छ बाहर आ चुका है पानी से। गाइस अभी तक सारे जानवर देख लिए, लेकिन शेर, बाघ, चीता नहीं देखने को मिला यार। एक्साइटमेंट बढ़ते जा रहा है, कब देखने को मिलेगा, कहाँ देखने को मिलेगा पता ही नहीं चल रहा, क्योंकि ये पार्क बहुत बड़ा है, चिड़ियाघर बहुत बड़ा है। सॉरी पार्क बोल दिया, चिड़ियाघर है। हाँ, शायद चिड़ियाघर भारत का बहुत- सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। पता नहीं। आप
उधर चला गया। चलो गाइस, तो इधर से हम सफेद चीता को देख चुके हैं, है क्या? ये देखो कैसे चल रहा है। ये सब उसका घर है भाई रहने का। उससे तो बड़ा चीता हम नहीं। गाइस, तो अब ये तस्वीर में देखिए बाघ को, बाघ बैठा हुआ है कोने में यार। ये जूम करता हूँ मैं थोड़ा। कोने में बैठा पड़ा यार उधर बैठा हुआ है, लग रहा है उसको लाज लग रहा है। ज्यादा लोग देखने आए ना, ये सब लोग सब, इसलिए उसको लाज लग रहा है, उधर जाकर बैठ गए। कि डर गया है भाई हम लोग से भाई। गाइस सांपगढ़ आए थे और ये 5 बजे बाद बंद हो जाता है। अभी टाइम ओवर हो चुका है और हम लोग जा रहे हैं। अभी 5 बजे बाद बंद हो जाता है भाई, याद रखना। जब भी चिड़ियाघर होगा तो याद रखना। अगला जानवर है शुतुरमुर्ग, आपको दिखाते हैं। गाइस ये है शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग आप देख सकते हो गाइस। पैर कितना मोटा, एक आदमी भाग जाएगा। आराम से आप उस पर बैठ सकते हैं। ये दोनों शुतुरमुर्ग कपल है जो दोनों खाना खा रहे हैं साथ में। गाइस हम अब बाहर जा रहे हैं, जू से बाहर एग्जिट हो गए हैं। एग्जिट गेट आ गया है। सभी जानवर देख लिए लेकिन यहाँ शेर नहीं है। हाँ शेर नहीं यार, शेर नहीं देख पाया। ये एग्जिट गेट है, वापस वहीं आ गए हम लोग जहाँ से शुरुआत किए थे। ये लोग पार्क ये दिल्ली सुन में है। ये बहुत प्यारा बच्चा यार, बहुत गोरा है। क्या नाम है भाई? अहद। तुम इतना स्मार्ट हो, तुमको तो कोई लड़की पटा लेगा। हैं? पटना चाहोगे तुम? नहीं, चलो तुम बड़े हो जाओ, खुद कोई पटा लेगा तुम। ठीक है ना? चलो बाय बोलो। बहुत प्यारा बच्चा है भाई। चलो अच्छा लगा। हाँ यार हम लोग नहीं देख पाए, हम लोग का गलती है ना, कोई बात नहीं। चलिए अच्छा लगा। शेर नहीं था, शेर नहीं था भाई। आप लोग कहाँ से घूमने आए हैं? हाँ ब्लॉग बनाते हैं। आप लोग कहाँ से घूमने आए थे? गोपालपुर। गोपालपुर। एक बार बाय कर दो सब, आप लोग भी बाय कर दीजिए। चलो बहुत अच्छा लगा भाई कि ये सब भी आए थे चिड़ियाघर घूमने के लिए। चलो अब हम लोग चलते हैं बाहर, बहुत मज़ा आया। तो फाइनली हम लोग घूम लिए हैं और हम लोग अभी एग्जिट हो रहे हैं। और अब कितनी भीड़ थी यहाँ पे? देख लो अभी भीड़ नहीं है, शाम का टाइम हो गया, सभी लोग जा चुके हैं। ठीक है, ये रहा इसका एग्जिट हिस्सा।